गुड मॉर्निंग गाइस, मेरा नाम है डॉक्टर अक्षय शेड़के और ये मेरे चैनल का सेकंड वीडियो है। तो लास्ट टाइम मैंने एक डिसीज़ पे बात की थी, तो आज हम जो डिसीज़ पे बात करने वाले हैं उसका नाम है हिकअप्स। इसे हिंदी में कहते हैं हिचकी और मराठी में कहते हैं उचकी लागने। मीन्स इसमें क्या होता है, जो हिचकी रहती है वो हमारे शरीर की रिफ्लेक्टिव एक्शन रहती है, मतलब प्रतिवर्धी क्रिया है, जिसमें जो अपना डायफ्राम रहता है बॉडी का, उसमें कॉन्ट्रैक्शन वगैरह आ जाने से या इरेगुलरिटी रहने से उसके मोमेंट में अपने को हिकअप्स आ सकती है। जो हिकअप्स है वो 5 मिनट के लिए भी आ सकती है, 10 मिनट के लिए भी आ सकती है। कई केसेस में 1-1 घंटा लोग कहते हैं कि डॉक्टर साहब मुझे एक बार हिचकियाँ आना चालू हो गए, तो वो 1-1 घंटे तक रुकती नहीं है हिचकियाँ। तो अपन आज जानने वाले हैं कि ये हिचकी के कारण क्या होते हैं और अपन इस पे ट्रीटमेंट क्या दे सकते हैं। बहुत से जो फार्मासिस्ट है या कई जो बिगिनर डॉक्टर्स है जिन्होंने जस्ट जनरल प्रैक्टिस चालू की, उन्हें भी एक बार बुक्स को रेफ़र करना पड़ता है कि हिकअप्स के लिए हम दे क्या सकते हैं। ठीक है, तो आज मैं ये वीडियो में ये ज़्यादातर बातें आपको पता होंगी, लेकिन फिर भी मैं वीडियो में आपको ये बताना चाहता हूँ कि जिन लोगों को इसके बारे में जानकारी नहीं उनको भी पता चले। तो मैंने कुछ नोट्स निकाल के रखे हैं, तो वो हिसाब से मैं आपको एक एक चीज़ बताता हूँ। सबसे पहले हम इसके कारण जान लेंगे। तो ये हो सकता है अल्कोहलिक या कार्बोनेटेड फ्लूइड के सेवन करने से। ठीक है, जो ज़्यादा अल्कोहल ड्रिंक वगैरह करते हैं उनमें भी ये हो सकता है। ओवर डाइट, ज़्यादा भोजन करना, स्पाइसी फूड खा लेना, और बहुत तनाव के वजह से स्मोकिंग वगैरह ज़्यादा लोग जो करते हैं उनमें कॉन्स्टिपेशन हो जाना, नर्व डैमेज, ये एक्सट्रीम केसेस में नर्व डैमेज में भी हिकअप्स आ सकते हैं। इसमें जो ट्रीटमेंट है तो साधारण व्यक्ति में कुछ मिनट में अपने आप ही चले, उसको कुछ ट्रीटमेंट देने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर घरेलू उपाय की हम बात करते हैं तो सबसे पहले हम ठंडा पानी पी सकते हैं, ठंडे पानी से गरारे कर सकते हैं। उसके बाद में गहरी सांस ले सकते हैं, सांस थाम कर रखेंगे और उसको छोड़ेंगे, ये भी घर पे अपन कर सकते हैं। उसके बाद में 1 चम्मच शुगर मुंह में लेकर 5 सेकंड तक मुंह में रखें, फिर 1 गिलास पानी के साथ गटक जाए। इससे जो वैगस नर्व रहती है वो स्टिमुलेट होती है और उससे हिकअप्स बंद हो सकती है। ये तो हो गए घरेलू उपाय। इसके अलावा अगर हम ट्रीटमेंट की बात करते हैं तो इसमें हम दे सकते हैं सिरप रीड, एनेस्थेटिक एंड एंटासिड सस्पेंशन रहता है, वो दे सकते हैं। उसके बाद में सिरप एसिकेन दे सकते हैं, सेम रहता है उसका काम भी। उसके बाद में टैबलेट ड्रोटावेरिन दे सकते हैं 80 mg की। ये टैबलेट सुबह एक दी जा सकती है, शाम में एक दी जा सकती है। उसके बाद में मसल रिलैक्सेंट दे सकते हैं। मसल रिलैक्सेंट, मसल को रिलैक्स करना, एसिनेक MR वगैरह, सिरोडोल MR ये दे सकते हैं, या बैक्लोफेन 10 mg दे सकते हैं। उसके बाद में इंजेक्शन अपन ड्रोटिन इंजेक्शन, वही डोट्राएरिन HCl का इंजेक्शन दे सकते हैं। ये सब ट्रीटमेंट हम दे सकते हैं। तो मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो में मैं ज़्यादातर चीज़ें कवर कर सका हूँ। मैं भी बिगिनर हूँ, मुझे इतना आदत नहीं है वीडियोस बनाने की। ये जो चंद पॉइंट मेरे नॉलेज के हिसाब से मैंने नोट्स निकाल के रखे थे, उनमें से मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे जैसे वीडियो आगे बढ़ते जाएंगे मैं कोशिश करूँगा कि मैं वो सब बिना पढ़े सीधे सीधे आपको बता सकूँ। लेकिन अभी नर्वसनेस की वजह से मैं भूल भी जाता हूँ कई पॉइंट, इसलिए मैं नोट्स निकाल कर उनके हिसाब से प्रॉपरली आपको बताने की कोशिश करता हूँ। तो मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए जानकारी से भरा हुआ होगा। आज के लिए वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूँ अगले वीडियो के साथ एक नया डिसीज़ के साथ। थैंक यू सो मच।